गाइज वेलकम वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब भी अच्छे होंगे। सो गाइज आ गई हूँ मैं फिर से आप लोग का रिक्वेस्ट ही वीडियो लेकर। और मेरा जो रिक्वेस्ट जो है आज का बहुत आ रहा था तो मैं सोची बना ही लेती हूँ। और आपका जो रिक्वेस्ट जो था नोट से रिलेटेड है, मतलब मुझे स्नेजिंग चैलेंज बनाना है, इसकी रिक्वेस्ट बहुत आ रही थी तो मुझे ये रिक्वेस्ट पूरा करना ही था। और आप लोग रिक्वेस्ट करें और मैं ना पूरा करूं तो ऐसा हो नहीं सकता है। तो इसी के लिए मैं आज स्नीजिंग चैलेंज लेकर आ गई हूँ और देखती हूँ और बता देते हैं कि मैं आज स्नीजिंग चैलेंज किस किस से करने वाली हूँ। देखती हूँ किससे मेरी ये छींकें बाहर आती है। देखिए पहला तो मैं बता रही हूँ, ये फर देख सकते हैं जैसा कि ये फर, इससे मैं करूँगी। और एक मैं समझ गया, ये मैं मिर्ची ले रही हूँ तो मैं दोनों से ट्राई करके देखूंगी मेरी छींकें किससे मतलब निकल कर आती है। तो चलते हैं, आज का वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना आप लोग नहीं भूलिएगा, जिससे मतलब आपको मत सिखा से मेरी वीडियो की नई नोटिफिकेशन आप तक आ जाएगी। सो गाइस तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। पहले मैं इससे लेती हूँ। मुझे तो अजीब सा लग रहा है बट मैं ट्राई कर रही हूँ। जिससे मैं पड़ा है ट्राई फिर करती हूँ। ओह बहुत अजीब लगता है। अरे इससे तो नहीं आई, मतलब अच्छे से नहीं आई, मतलब आई लग रहा है जैसे आ जाएगी। अब मैं इसे ट्राई करके देखती हूँ। उसे तो अच्छे से नहीं आई बट मैं इसे ट्राई करके देख लेती हूँ। नहीं, इससे तो लग रहा नहीं आई। इससे बेटर ये है, इसी से आएगी जब आएगी तो।
खांसी आ रही है बट वो नहीं आ रही है। लग रहा है आएगी बट आ नहीं रही है। सो गाइज लग रहा है सर्दी। देखिए आँख से पानी वानी सब आ गए। लगा है अटक रहा है, नाक के अंदर आने वाला है बट आ नहीं रहा है। नाक से पानी वानी सब आ गए हैं और नाक से पानी आ गया। सो गाइज मेरा जो स्नीजिंग जो था बस इतना ही, क्योंकि अब इससे ज़्यादा तो नहीं हुआ है, जो हुआ है आपके सामने। फिर नेक्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगी, देखती हूँ मतलब अब होता है या नहीं मैं। सो गाइज बर्पिंग आ डकार आ गया अंदर से उसकी जगह। सो गाइज तो मेरा आज का ये चैलेंज मेरा कैसा लगा है आप लोग कमेंट में बताइएगा। हाँ, जिसकी भी रिक्वेस्ट है देखिए मैं ट्राई ज़रूर की हूँ और नेक्स्ट टाइम मैं फिर से ट्राई करके देखूँगी कि किससे ये खुल के लगता है आ जाएगी। वेट कर लूँ। ना रख देते हैं, खांसी आ रही है इस जगह पे। सो गाइज नेक्स्ट टाइम मैं फिर से ट्राई करूँगी आप लोगों के लिए। आप लोग कहे हैं तो मैं देखिए रिक्वेस्ट लेकर आ गई हूँ। और अच्छा लगता है अगर ये मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक ठोकर लाइक कर दीजिएगा। और तो मैं मिलूँगी आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, लॉट्स ऑफ लव।